बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ईद के बाद भारत के खिलाफ शायद बड़ा दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है, और इस दफ़ा पाकिस्तान की जानिब से नहीं, ये होने जा रहा है चाइना की जानिब से। ये ताज़ा तरीन लेटेस्ट तस्वीर आई हैं पैंगोंग लेक से, जो आपकी स्क्रीन पर चल रही हैं। ये सैटेलाइट इमेजेस है, क्लियरली शो कर रही है कि चाइना अपनी बॉट्स ले आया है, यानी कश्तियां ले आया है, और पूरी तरह टेंट लाकर सब कुछ उसने पड़ाव करने का फैसला किया है। उसकी फौजें मजीद इंडिया के इलाके कैप्चर करने के लिए तैयार है। इस वक्त जो भारत के अंदर सूरत हाल चल रही है वो बड़ी अजीबो गरीब है। वहां पर चाइना को डिस्कस नहीं किया जा रहा, जबकि वहां पर अचानक। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। आप देखें तो पूरे मीडिया पर आपको सिर्फ एक टॉपिक नजर आएगा, वह है सुशांत सिंह राजपूत का। अचानक उसकी प्रीवियस जो गर्लफ्रेंड है अंकिता लोखंडे, उसको लाया जाता मंजर आम पर। एक वीडियो रिया चक्रवर्ती की रिलीज की जाती है, और उसके बाद पूरे मीडिया के अंदर अंकिता लोखंडे का हर जगह पर, चाहे जिस मर्जी चैनल पर आप उठा लें, इस वक्त उसका इंटरव्यू चल रहा है। और पूरे बॉलीवुड को, पूरे भारत को, हर किसी को डाइवर्ट कर दिया है मोदी मीडिया ने। किस जानिब? सुशांत सिंह राजपूत। मोदी मीडिया को कतन सुशांत सिंह राजपूत के केस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन चाइना से डाइवर्ट करवाने के लिए सिचुएशन यहां पर इस वक्त मूव कर दी है कि पूरे का पूरा भारत जाम पड़ा है। इस वक्त एक ही केस उनके वहां पर है, सुशांत सिंह राजपूत। पहले ये इन्होंने कौम को किस जानिब लगाया? राफेल राफेल। लोग वहां पर कह रहे थे अनएम्प्लॉयमेंट, ये कहते राफेल। लोग कहते हैं महंगाई, ये कहते राफेल। अब इनसे सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना है जो लोगों के अंदर इस वक्त पल रहा है। आप सारा टाइम लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते, जो मर्जी कर ले। सुशांत सिंह राजपूत का आज नहीं तो कल नहीं तो परसों, 4-5 दिन बाद ये फिर एक वेव नीचे जानी है। तो लोग पूछेंगे चाइनीज इतनी आगे आ गए हैं, अब तुम राफेल इन पर क्यों नहीं मार रहे? इन्होंने तो पूरी दुनिया के अंदर हवा बना दिया था, राफेल आएगा तो हम चाइना को ये कर देंगे, वो कर देंगे। अब चाइना बॉर्ड्स तक अपनी ले आया है। इसके बाद उसने बॉम्बर्स तक लगा दिए हैं, और इस सूरत हाल के अंदर इंडिया के पास करने को कुछ नहीं है। सबसे ज्यादा इंडिया का प्रॉब्लम यह है कि अब चाइना ईद के बाद क्या करने वाला है, ये समझ लीजिए। देखिए, चाइना के मामले पर तो इंडिया की जो परेशानी है सो है, लेकिन सबसे ज्यादा उनको परेशानी है कि पाकिस्तान खामोश बैठा है। और पाकिस्तान की खामोशी इसी तरह, जब बड़े तूफान से पहले आपको अचानक खामोशी नजर आती है और उसके बाद पूरी तरह एक तूफान आ जाता है। यही इस वक्त इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसियों को खबर है कि पाकिस्तान क्या खेल खेल रहा है। उनको अंदाजा नहीं है कि पाकिस्तान सेकंड फ्रंट से लड़ने के लिए आएगा, क्योंकि चाइना ने तो अब इलाके मजीद कब्जा करने हैं। देखिए, सर्दी आने वाली है, विंटर का सीजन है, और ये गेम ऑफ थ्रोन्स वाला विंटर आप इसको समझ ले, विंटर इज कमिंग। ये विंटर आते साथ ही चाइना ने इस वक्त पड़ाव डालना है इंडिया के अगले इलाकों पर। चाइना ने उसके लिए अपनी फौज तैयार की है, ट्रेनिंग दी है, सब कुछ दिया है। अब इंडिया के पास सूरत हाल ये देखिए सामने आई है कि चाइना के एम्बेसडर ने क्लियर कर दिया है, और चाइना की तरफ से पैगाम आया है कि हमने जितना पीछे जाना था चले गए। यानी आप अंदाजा करें, वो 1 इंच कदम पीछे नहीं गए। इंडिया को उन्होंने अपने इलाकों से पीछे कर दिया, कहा कि हम धमकी भी दे दी। अब सारी सूरत हाल सामने आई, और जब इंडिया ने उनसे पूछा कि आप पीछे क्यों नहीं गए, तो वो कहते हैं, ये उन्होंने जवाब नहीं दिया कि हम पीछे इतना किलोमीटर चले गए या हम आगे आगे। उन्होंने सिर्फ इतना जवाब दिया, जितना पीछे जाना था हम चले गए, इससे ज्यादा नहीं जाएंगे। और वो गए कितना? 1 इंच वो पीछे नहीं गए, और इंडिया के मजीद इलाकों पर कब्जा। इवन के हालत ये है कि बॉर्ड्स तक अब वो ले आए हैं। अब इंडिया के पास ऑप्शन क्या रहती है? इंडिया के पास कोई ऑप्शन नहीं है। जितना मर्जी सुशांत सिंह राजपूत का चूरन बेच ले, जो मर्जी कर ले कि उसके कत्ल में ये है वो है, कभी उसकी ऑडियो लिया, वीडियो लिया, ये ज्यादा देर तक मामला चलने वाला नहीं है। चाइना ने मजीद अब जो अगली नजर है वो है अरुणाचल प्रदेश में। और जो ईद के बाद ज्यादा मसला खराब होने जा रहा है वो है अफगानिस्तान के अंदर। अफगान तालिबान ऑलरेडी जवाब दे चुके हैं, मोदी को पैगाम पहुंचा चुके हैं कि आप यहाँ से जो भी ऑपरेशन आपके चल रहे हैं इसको समेटे। अमेरिका निकल रहा है, आप भी निकले। और अशरफ गनी ने तमाम के तमाम अब कैदी रिहा करने का फैसला किया है। ये इस वक्त सूरत हाल हुई है। अब अगर इंडिया वहां से नहीं लिखता तो इंडिया की वहां से टुकाई शुरू हो जाएगी, यहां से चाइना टुकाई करना शुरू कर देगा। और उससे ज्यादा तीसरा जो सबसे बड़ा खतरा इंडिया के ऊपर मंडला रहा है, क्योंकि उन्होंने टेस्ट भी ज्यादा करना शुरू कर दिए। ये छोड़ दें कि किट्टे असली हैं जाली हैं, इसको साइड पर रखते हैं। इंडिया के अंदर इस वक्त 55,000 के करीब डेली केसेस आ रहे हैं, जो कि शायद 1 लाख डेली पर भी चले जाएंगे, जो वहां पर एक्सपर्ट्स वार्निंग दे रहे हैं।
अब वहां पर वो असली है जाली है, वो एजेंडा क्या, वो अलग बात है। अब इंडिया में जब इस लेवल पर पैनिक फैलेगा कि अगर 1 लाख पर डे के अंदर केस चले जाते हैं तो वो चाइना से तो लड़ने वाले नहीं है, वहां पर फिर एक लॉकडाउन होगा और लॉकडाउन का सबसे ज्यादा फायदा अगर अब किसी को होने जा रहा है तो वो चाइना होगा। वो मजीद इलाकों पर कब्जा करेगा और इन इलाकों के साथ वो पी प्लान जो पाकिस्तान ने यहाँ पर GF-17 थंडर्स डिप्लॉय किए हैं, हम यहाँ पर अलर्ट है। इंडिया को पूरी तरह दूसरी साइड से हमने दबोचना और ये सेकंड फ्रंट से इंशाल्लाह जाना ही जाना है। इस सूरत हाल पर भी इंडिया परेशान है, लेकिन पाकिस्तान इस वक्त कतन किसी मूड में नहीं है कि हम यहाँ पर कोई अपने बंदे भेजे लड़ने के लिए या कुछ करें, क्योंकि हमने इस वक्त जो पॉलिसी अपना रखी है स्टेट लेवल पर वो ये है कि चाइना ही ऊपर से जाए, चाइना इलाके कब्जे करता जाए। ज़रा सी अगर इंडिया ने कोई छेड़खानी करने की कोशिश की तो सेकेंड फ्रंट हमारा तैयार है। फिर अगर इंडिया को यहाँ से हमने बिजी कर दिया तो फिर चाइना वहाँ से मजीद इलाकों पर चढ़ दौड़ेगा। चाइना का जो अगला पड़ाव है वो अरुणाचल प्रदेश है। बेच सकते हैं चूरन, उस वक्त तक सुशांत सिंह राजपूत का बेच लें, लेकिन फ़ायदा कुछ भी नहीं होने वाला। असल खेल शुरू होगा कि राफेल आ गए हैं, अब तो चाइना को मारो, अब आपके पास क्या है। और इंडिया ने जिस दिन ये गलती की, इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक पल्स वेपन तैयार है, फ्री फॉल गिर जाएंगे। दोस्तों, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।